So in this case, प्लीज एक्सक्यूज नाई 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 गाय किसने छेड़ा मेरी बहन को गाय गाय क्या झंड लाइफ है यार। स्कूल के बच्चे बोलेंगे अब हमें। बोलो ना। ओए मोगली, दफा हो जा इत्थों। मैं फिर से पूछ रहा हूँ किसने छेड़ा मेरी बहन को ओए चल निकल। तू यहीं रुक दीदी काला करती बच्चा